हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल। एंड फ्लिपकार्ट का एक जो बॉक्स है इसके अंदर JBL फ्लिप सी मैं अनबॉक्स मेरा एक मामा जी और फ्लिपकार्ट से परचेस किया था, तो वो अनबॉक्सिंग कर दिया। मैं वॉइस एंड वीडियो कर रहा हूँ। जो इसका जो प्राइस है अराउंड 4499 और इसका जो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूँगा। और JBL जो बहुत अच्छी एक ब्रांड है, उसका बिल सेम है। और यह हमारा बॉक्स JBL फ्लिप सी का बॉक्स जो फ्लिपकार्ट से टोटली ओरिजिनल बॉक्स था ये था। एंड आप देख लो JBL फ्लिप सी। एंड JBL का जो खास बात है उसका जो पैकेजिंग सब कुछ बहुत अच्छी रहती है। एंड ऊपर उसका जो डिटेल्स है JBL फ्लिप सी का जो डिटेल्स है आप देख लो, ये रहा ब्लूटूथ वगैरह बहुत कुछ है। एंड ऑल्सो और दोनों साइड में दोनों सील है, सील को ब्रेक करके देखते हैं अंदर क्या है। एंड सील ब्रेक हो गया और आप इसको खोलने के बाद ही है। खोलने के बाद पहले ही फ्लिप सी का जो कार्ड जो लोगो है वो आता है। फिर अंदर हमारा बॉक्स एंड उधर चार्जिंग केबल एंड कुछ पुस्तकें है। देखिए ये रहा, बहुत अच्छी है। 16 वाट 16 वाट का पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर JBL फ्लिप सी है। और 2 स्पीकर है 8 वाट 8 वाट दोनों साइड। और हमारा चार्जिंग केबल जिसका वायर क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। जिसका पुस्तक है बहुत ही पुस्तक है इधर, मतलब यूज़र मैनुअल है, आप कैसे यूज़ करेंगे ये और सब कुछ इसके अंदर है। आप पढ़ भी सकते हैं, नहीं सकते। JBL यूज़ करना बहुत ही ईजी है। वार्निंग है कुछ, आप देख लो। एंड वाटर प्रूफ है, डस्ट प्रूफ सब कुछ है। इधर पावर बटन ऑन करने के साथ साथ उधर बैटरी इंटीग्रेट होगा। उधर 5 LED रहता है, तो चार्ज है मतलब 20 करके समझ लो 80% है। और उधर हमारा ऑक्स केबल एंड जो चार्जिंग केबल का जो पोर्ट रहता है इधर है। देखिए मैं ब्लूटूथ कनेक्ट कर देता हूँ एंड हम सॉन्ग प्ले करेंगे। प्लीज़ हेडफोन लगा लीजिए। गाइस वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए एंड शेयर ज़रूर करिए और यहाँ तो सब्सक्राइब कर दीजिए। चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।